ठीक है, तो इसको शुरू करते हैं। और कोशिश आपकी ये होनी चाहिए कि आप कीज़ को बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से, जितनी आपकी स्पीड है नॉर्मल स्पीड से ही उसको प्रेस करें। बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी उसको दबाने की कोशिश ना करें, उससे एरर्स बहुत आती हैं। और एक चीज़ हम ध्यान में रखेंगे कि जब भी बड़ा वर्ड आएगा तो उसको हम धीरे धीरे टाइप करेंगे, आराम से, बहुत ही ध्यान से। जबकि छोटे वर्ड होंगे जैसे द हो गया, बेस्ट हो गया, हिज हो गया, हर हो गया, ही हो गया, ऑफ हो गया, है ना, जो भी 3-4 लेटर के जो वर्ड होंगे उनको हम जल्दी से टाइप कर सकते हैं, क्योंकि इनमें एरर्स आने के कम चांस होते हैं। जबकि जिसमें 7 लेटर हैं या 6 लेटर हैं उनको हम बहुत ही ध्यान से, और कोई भी नया वर्ड यदि आता है, चाहे वो 3 लेटर का ही क्यों ना हो, चाहे वो 2 लेटर का ही क्यों ना हो, तो उसको हम बहुत ही आराम से रुक करके टाइप करेंगे और कोशिश करेंगे कि हमारी एक्यूरेसी बनी रहे। तो लेट्स जस्ट स्टार्ट। पी नहीं हुआ, ओके। और बोल बोल के टाइप करेंगे, इससे क्या होता है कि हमारी फिंगर्स कंट्रोल्ड वे में प्रेस होती हैं और एरर आने के चांसेस कम होते हैं। जबकि मेंटली यदि आप करेंगे तो हम जल्दी पढ़ पाते हैं उसको, और लेटर वाइज लेटर पढ़ करके हम इसको टाइप करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। PROPABLY, प्रॉब्ली THEBEST गलत हो गया, CEOFWORKDONE बाई THECOMMI डबल टी डबल ई WAS THEAMENDMENT THEYMADE TOTHERULES GOVERNING WHEREIN in TEFINING THEPOWERPOSENOFNEOFNOTLESSTHAN 5 NOR NOR MORE THAN then 25 4 ABUSIVE THREAATENING ORIMPROPER improper LANGUAGE 2 THEUMPIRE ANAMENDMENT WASMADEAS FOLLOWS A REPETITION OFTHEOFFENCE SHALL SUBJECT SUCHPLAYER 2A REMOVAL FROM THEGAME ANDIWME DIATE SUBSTITUTION OFANOTHERPLAYER THENINUNIFORMML
दबा दिया, OFTHEJOINT was not गलत हो गया,
THENFIRSTANDERERELY 2 THEABSENCEOFTHEOVERNING WHY not PUTASTOPTHESEMECAUTDISPUTES by giving THEBASERE। ओके, स्टॉप हो गया। तो हम देखते हैं यहाँ पे कि जो ग्रॉस स्पीड है वो है 46 वर्ड पर मिनट। एक्यूरेसी आप देखेंगे तो 97% है। देखिए, इसमें सभी तरह की एरर काउंट करी गई है, चाहे वो कॉमा की हो, चाहे वो स्पेसिंग की हो, चाहे वो कैपिटलाइजेशन की एरर हो। तो आपको भी यही करना है, क्योंकि रेलवे में जो रिसेंटली नोटिस आया है उसमें भी हाफ मिस्टेक का जिक्र तो है, लेकिन कोई क्लैरिटी नहीं है कि कौन सी हाफ मिस्टेक होगी और कौन सी फुल मिस्टेक होगी। तो फिलहाल आप इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे? देखिए, जो आपकी ग्रॉस स्पीड होती है उसमें 2 का भाग दे देंगे तो आपकी इग्नोरेबल मिस्टेक्स आती हैं। तो यहाँ पे 46/2 करेंगे तो 23 मेरी यहाँ पे इग्नोरेबल मिस्टेक्स होंगी। ठीक है, तो जो मैंने टोटल मिस्टेक करी हैं वो 16 करी हैं। तो यहाँ पे मुझे कोई भी पेनल्टी नहीं लगेगी, यानी कि जो मेरी ग्रॉस स्पीड है वही मेरी नेट स्पीड भी होगी। और यहाँ पे एक्यूरेसी मायने नहीं रखती, आपकी नेट स्पीड 30+ होनी चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू।